अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम इस वीडियो में साउंड्स ऑफ जी पढ़ेंगे। लेटर जी दो तरह की साउंड देता है। एक उसकी सॉफ्ट साउंड कहलाती है, जैसे जे की आवाज़ आती है यानी जा की, जीम की। ये साउंड लेटर जी तब देता है जब जी के फ़ौरन बाद ई, आई या वाई लेटर आ जाए, तो इसको सॉफ्ट साउंड कहा जाता है। जैसे जनरल, जेंटल, जायंट, जिम, जेल एंड जिप्सी। इसमें एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे गिफ्ट और गिल्ट, और भी होंगे इसी तरह के। दूसरी साउंड जी की हार्ड साउंड कहलाती है, जैसे गा जैसी आवाज़ देता है, जो गाफ लेटर है उर्दू का। तो ये साउंड जी की तब आती है जब जी के फ़ौरन बाद आ, ओ या यू लेटर आ जाए। तो फॉर एग्ज़ाम्पल गैप, गैस, गैदर, ये आया है तीनों वर्ड से पहले, तीनों वर्ड्स में जी के बाद। गोट, गोल्ड, ओ आया है जी के बाद। एंड गम एंड गन, दोनों में जी के फ़ौरन बाद यू आया है। थैंक यू।